प्रेम प्रणाम। अशुभ हरन मंगल करन धनि श्री देव चंद्र जी नाम। श्री प्राणनाथ निज मूलपति श्री मेहराज सुनाम। श्री तेज कुंवर श्यामा युगल को पल पल करु प्रणाम। श्री तेज कुंवर श्यामा युगल को पल पल करु प्रणाम। प्रणाम सुंदर साथ जी। आज धनी संग सखियों संग होश को सरताल में रंग महल से हम होश को सरताल में आप पिया संग किस प्रकार से हास विलास करते हुए पहुंचे उन शोभा को धनी संग चलकर उन शोभा में रमन कर कर महसूस करने का प्रयास करते हैं और ये मानकर कि पिया के संग सुखपाल में मैं ही हूँ, मैं ही उन्हें एक तक निरख रही हूँ और मैं ही वह रूह हूँ जो पिया सब उनके साथ हाथों में हाथ थामे सीढ़ियां चढ़ रही हूँ। तो इस भाव के साथ चलिए चलते हैं अपनी निज नजर को लेकर गुम्मत जी में। गुम्मत जी में साक्षात विराजी हकी स्वरूप के श्री चरणों में रूह नमन कर रही है। गुम्मत जी की परिक्रमा कर रही है तारतम का मौन जप करते हुए। पिया जी के अलौकिक स्वरूप श्रृंगार को रूह निरख रही है। पिया जी की नूरी बैठक, उनका नूरी सिंहासन, पिया जी का जोश लाड रूह महसूस कर रही है। पिया जी के लाड से, उनके प्यार से रूह खुद को एक पल में ही हद बेहद के ब्रह्मांड से परे दिव्य परम धाम में देख रही है। रंग महल की तीजी भूम की परछाल में रूह खुद को महसूस कर रही है धाम की निस्बती सखियों संग आप पिया शिरा जी श्यामा जी संग। लाडली निस्बती सखियों के नूरी स्वरूप, उनका नूरी श्रृंगार और युगल पिया मेरे श्री राज श्यामा जी की सुंदर छवि। उनका अति सुंदर नूरानी स्वरूप। आज चलना है होश को सर, तो दिल की इच्छा जानते ही मनवी की इच्छाचारी सुखपाल तीजी भूम की परछाल से आकर लग जाते हैं। आप शिरा जी श्यामा जी सुखपाल पर असवार हो रहे हैं, सखियां सुखपालों पर असवार हो रही हैं। मेरी रूह पिया सब उनके सुखपाल पर असवार होती है और श्री राज श्यामा जी के सन्मुख रूह खुद को देख रही है। सुखपाल ऊंचे आसमान में उड़ान भरते हैं भोज कौसर में जाने वास्ते। सबसे पहले पिया जी दिखला रहे हैं रंग महल की दो
नवभौम 10वीं आकाशी की सुंदर शोभा। 10 मंदिर की हास की ऊपरा ऊपर सुंदर शोभा। चांदनी की नूरी शोभा। चांदनी पर विहार के सुख रूह को याद आए। कैसी चांदनी रात में मध्य चबूतरे पर पिया सब रमन विहार करना। चांदनी पर आई बाग बगीचों में सखियों सब रमन करना। दहलानों के सुख। और रंग महल के सन्मुख धाम दरवाजे के सन्मुख चांदनी सो की प्यारी शोभा। विशालता लिए चांदनी चौक लाल हरी वृक्ष की सुंदर चोट। और चांदनी चौक के 3 तरफ अमृत वन की सुंदर शोभा। चांदनी चौक की रेती का तेज लाल हरे वृक्ष का तेज आसमान छूता हुआ। और चांदनी चौक में बेशुमार पशु पक्षी इन समय इकट्ठे हो रहे हैं सवारी के साथ साथ चलने वास्ते। जमीन के पशु पक्षी जमीन पर आसमान में साथ साथ सुखपालों के संग बाजे बजावते कलाबाजियां करते। पशु पक्षियों के जुट सवारी के साथ साथ हमारे सुखपाल अब बढ़ते हैं आगे दक्षिण दिशा की ओर। हर रूह की चाहत कि मेरा सुखपाल आप शिरा जी श्यामा जी के सुखपाल के साथ साथ हूँ। वनों की चांदनियों की सुंदर शोभा देखते हुए अमृत जामुन मानो फूलों की किलम बिछी है। फूलों फलों ने मिलकर एकल छत करी है। इन शोभा को देखते हुए हमारे सुखपाल दक्षिण दिशा की ओर मुड़ते हैं। तो पूर्व और दक्षिण कोने में आया 16 हाथ का चबच्चा। बुजुर्ग जय बच्चा 16 पहलू में शोभायमान। एक हाथ रंग महल की धाम रोज से मिलान करता हुआ और इनसे उठते ऊंचे फवारे रंग महल की चांदनी तक जाते हुए रंगों नगों से प्रतिबिंबित होती जल की बूंदियां बिखरती हुई मनोरम समा। इन सुंदर शोभा को देखते हुए आगे बढ़े तो रंग महल की दक्षिण दिशा में धाम चबूतरे के साथ बट पीपल की चौकी की सुंदर अलौकिक शोभा। 4 भूम 5वीं चांदनी 5 वृक्षों की 15 हारी एक बट एक पीपल क्रमशः और इनकी मेहराबों में हिंडोलों की शोभा। तली की भूमिका में नहरी चबच्चों के झूलने के आनंद। रूह को वह स्मृतियां याद आती हैं जब वह पिया संग इन झूलों में झूलती है। वो तले नहरी चबच्चे चल रही हैं। पिया जी की नजरों में नजर बांध के झूलना और मीठे मीठे पिया से मीठी मीठी बातें करना।
झूलते समय झूलों की कुंडों की मधुर आवाज, सखियों की आप शेरा जी श्यामा जी की आभूषणों की खनक, एक मधुर संगीत स्वर लहरी, धाम की ठंडी ठंडी सुगंधित हवाओं के संग इन झूलों में पिया संग झूलना, उन सुखों का वर्णन किन जुबां से हो। जब रूप पिया संग इन बट पीपल की चौकी की सुंदर विशाल हिंडोलों में झूला झूलती, बट पीपल की चौकी की चांदनी के अपार सुख, चारों कोनों पर विशाल जय बच्चे, उनसे उठते जल के ऊंचे फव्वारे और उनकी बूंदियां जब चांदनी पर बिखरती हैं तो बट पीपल की चौकी की फूलों की एकल चांदनी रंगों नगों से प्रतिबिंबित होती हुई बेहद ही सुंदर प्रतीत हो रही है। फूलों पर ननी ननी बूंदे विराजी, एक एक बूंद में कई रंगों का प्रतिबिंब, सुंदर शोभा, अलौकिक शोभा। इन शोभा को देखते हुए और दक्षिण दिशा की ओर बढ़ रहे हैं तो बड़ों वन की वृक्षों की शोभा, बड़ पीपल की चौकी की चांदनी से एक भौम और ऊंचाई ली, बड़ों वन की वृक्षों की सुंदर हारें, बड़ों वन की वृक्षों की 5 हारें, और इन वृक्षों के मध्य ही कुंज निकुंज प्रारंभ हो गया है। इन हारों को पार किया तो कुंज निकुंज की सुंदर शोभा घेर कर आई, कुंज निकुंज फूलों की सुंदर अपरंपार शोभा, सुगंधी के फूल, नरमाई का एहसास, 2 बूंद टीसी चांदनी कुंज निकुंज की, फूलों की एकल चांदनी कहीं सफेद फूलों में खिली खिली चांदनी तो कहीं लाल रंग में महकती, तो कहीं बेशुमार रंगों में महकती चांदनी, और निकुंज मोहला ऊपर से खुली है तो वहां से जय बच्चों के दर्शन होते हुए और एक सुंदर समाधि दिखलाते हैं कि जिन समय यहाँ बारिश होती है तो उन समय बारिश की बूंदियां भी उन्हीं माफक सफेद चांदनी पर बिल्कुल सफेद हीरे की तरह शोभा लिए, और लाल फूलों से महकती चांदनी पर मानो मानिक की तरह बूंदियां गिरती हुई, तो कहीं पीली आभाली सुंदर समा इन शोभा को महसूस करते हुए कुल निकुंज वनों की सुंदर चांदनी को देखते हुए रूह खुद को देखती है, होश को सर के ऊपर आसमान की ऊंचाइयों में, होश को सर के ऊपर, और एक नजर में होश को सर की संपूर्ण शोभा धनी बड़े प्यार से रूहों को दिखला रहे हैं। ठीक मध्य में टापू में है 64 पाखड़ी के कमल के फूल की तरह खिला, मानो ताल में 64 पाखड़ी का एक बड़ा ही विशाल कमल का फूल खिला है। टापू महल को घेर कर विशाल जल राशि, सुंदर शीतल उज्जवल जल, नरमाई लिए सुगंधी लिए, और इन जल में खिले कमल के फूल
सांस सांस में अपना रंग बदलते। जल की जीव इंतजार में कब मेरी रूहें आएंगी। टापू मोहलात की शोभा घेर कर आए ताल की शोभा। आगे ताल रोस घेर कर आई विशाल ताल रोस। और इनसे भूम भर ऊंची चूरस पाल की शोभा। ये संपूर्ण शोभा वनों की शीतल चंद्रमा में से दिखाई देती हुई, क्योंकि वनों की शीतल छाया ने जल चबूतरे तक, ताल की जल चबूतरे तक छाया की है। तो ये वृक्षों की छाया इन समय एक आरसी के माने, दर्पण के माने, उनमें से झलकती संपूर्ण शोभा। चौरस पाल की शोभा चारों दिशाओं में आई घाटों की शोभा। पश्चिम दिशा में झुंड का घाट, पूर्व दिशा में 16 देहरी का घाट, रंग महल की तरफ 9 देहरी का घाट और दक्षिण तरफ 13 देहरी का घाट। घेर कर आई देहरियों की शोभा और चौरस पाल से आगे ढलकती पाल की शोभा। इन संपूर्ण शोभा को देखते हुए हमारी सुखपाल होश को सर की पश्चिम हास की ओर आते हैं। होश को सर की पश्चिम हास, पश्चिम दिशा की ओर हमारी सुखपाल और होश को सर के पश्चिम तरफ वन रोज पर चबूतरों की सुंदर शोभा। इन चबूतरों पर सुखपालों ने उतरना है, तो वनों की एकल छाया इस शोभा को धनी दिखला रही है कि कुंज निकुंज के वनों ने पुखराजी रोस से मिलान किया। पुखराजी रोस ने ढलकती पाल पर आए वृक्षों से मिलान किया। इन वृक्षों ने चौरस पाल पर आए वृक्षों से मिलान किया और जल चबूतरे तक एकल छाया की है। तो इन चबूतरों के ऊपर भी वृक्षों की एकल छाया, वृक्षों की फूलों की एकल छत। और हमारे सुखपालों ने उतरना है इन चबूतरों पर। तो वृक्षों ने आप पिया शिरा जी, श्यामा जी और सखियों को आया देखकर झूम कर अपनी छतरियां समेट ली और एक कल सुंदर नूरी रास्ता प्रशस्त कर दिया। हमारी सुखपाल नीचे उतर रही हैं और इन चबूतरों पर सुखपाल उतरते हैं। 250 मर्द चबूतरों पर उतर रहे हैं। पेड़ों ने एकल छाया अपनी छतरी को समेट लिया और एक सुंदर मार्ग प्रशस्त उनसे होते हुए सुखपाल चबूतरे पर उतर रहे हैं। 250 मंदिर के लंबे चौड़े इन विशाल चबूतरों पर सुखपाल उतर रहे हैं। जहाँ पिया का सुखपाल उतरा, उन्हीं के संग, उन्हीं के साथ सभी सुखपाल उतर रहे हैं। शिराजी, श्यामा जी सुखपाल से उतरी। शिराजी ने बड़े ही प्यार से, लाड से श्यामा जी को हाथ थाम के सुखपाल से उतारा। हम सब सखियों को भी शिराजी बड़े ही प्यार से अपने हाथों से थाम कर सुखपालों से उतार रहे हैं। उतारते समय आभूषणों की मधुर झनकार और कैसे पिया के आशिक खिलौने, पशु पक्षी कतारबद्ध रूप में खड़े होकर इन लीला को देख रहे हैं। वृक्षों ने पुनः अपनी एकल छतरी कर दी। तो सबसे पहले
इन चबूतरों की सुंदर शोभा। सुखपाल अपने स्थानों को जाते हैं। इन चबूतरे पर सुंदर बैठ के प्रकट होती हुई आप पिया शिवराज जी, श्यामा जी और सखियों के वास्ते विशालता लिए चबूतरे, ठीक मध्य में चौक और दाएं बाएं कमर भर ऊंचे चबूतरे, उतरती सीढ़ियां और नजर भीतर होश कोसर की ओर होती है। तो इन चबूतरों ने ढलकती पाल के साथ एक रूप मिलान किया है। इन चबूतरों की सुंदर शोभा देखते हुए ढलकती पाल की ओर चलते हैं तो धनी दिखलाते हैं इलम से कि ये ढलकती पाल 750 मंदिर की चौड़ाई लिए आई है। ढलकती पाल मूलतः तो 500 मंदिर की है, लेकिन यमुना जी की 250 मंदिर की पाल मिलने से ढलकती पाल की शोभा हुई। ढलकती पाल एक तरह से बढ़ती पाल। ढलकती पाल से दिल में ये शोभा नहीं आए कि ये ढलकती हुई, एक कल बिल्कुल एक समान समरूप शोभा इन जमीन की, क्योंकि ये चौरस पाल से तले ये शोभा है, तो इसलिए इसको ढलकती पाल का नाम दिया गया। इन चबूतरों से चलकर ढलकती पाल के पहले हिस्से में आए तो सुंदर देहुरियों की शोभा। इन देहुरियों की शोभा पिया संग रो निरख रही है। चारों कोनों पर सुंदर नूरमयी थम, उन पर सुंदर मेहराबे, नूरी थम, एक एक थम बेहद ही विशालता लिए, सुंदर कटाव, उनमें सुंदर चित्रामन और मेहराबों की विशालता लिए शोभा। एक तिहोरी में 4 मेहराबे, दूसरी तिहोरी में 4 और मध्य इन चौक में भी 4 मेहराबे नजर आती हुई। तो सुंदर शोभा एक नजर में देखती हैं तो 12 मेहराबे झिलमिलाती हुई, लेकिन गिनती में 10 मेहराबों की नूरी शोभा। देहोरियों पर गुम्मट कलश ध्वजा की शोभा और नजर ऊपर होती है तो वृक्षों का एकल छतरी मंडल। चबूतरे की शोभा, देहुरी की शोभा, वृक्षों की एकल छाया तले। अब इस शोभा को देखते हुए आगे बढ़ते हैं तो ढलकती पाल के दूसरे हिस्से में वृक्षों की 2 हारें आई हैं। ओश कोसर को घेर कर वृक्षों की 2 हारें 5 भूम छठी चांदी, और इन वृक्षों का मिलान पुखराजी रोज के वृक्षों से होता हुआ और इनकी मेहराबों में हिंडोले, बेहद ही विशाल हिंडोले। कुछ सखियां मस्ती में आकर इन हिंडोलों में जाकर झूला झूलती हैं। बेहद ही विशाल हिंडोले, फूलों से सुसज्जित। कोई झूला मानो सिज्जा हिंडोला हो, तो कोई सिंहासन हिंडोला, कोई खड़े होकर झूलने वाला। घेर कर आई वृक्षों की 2 हारी, परशाल की शोभा देखते हुए आगे संकमक सीढ़ियां, धाम संकमक सीढ़ियां हमें चौरस पहाड़ की ओर ले जाती हुई। सीढ़ियों की सुंदर शोभा, नूरी सीढ़ियां रंगों नगों में झिलमिलाती ये सीढ़ियां, और इन सीढ़ियों पर पिया संग रूह चढ़ रही है। सीढ़ियों पर कदम रखते ही अति कोमलता का एहसास। ये सीढ़ियां भी तो पिया की आशिक हैं और कोमल होकर
रूह का अभिनंदन कर रही है। नजर ऊपर हुई तो फूलों की एकल छत, एकल छाया, और ये वृक्ष भी झूम उठते हैं और फूलों की बरखा करते हैं। कदमों तले फूल बिछते हुए पिया संग हाथ थाम कर इन सीढ़ियों पर चढ़ना, उन सुख को रूह महसूस कर रही है। पिया का हाथ थामे इन सीढ़ियों पर चढ़ना। धाम की अति विशाल सीढ़ियां और एक सुंदर जुगती से संक्रमक सीढ़ियां। इन सीढ़ियों से चढ़ते हुए खुद को देखते हैं चौरस पाल पर। चौरस पाल के इन पहले हिस्से में झुंड के घाट की सुंदर शोभा आई है। पिया फिर कर ये शोभा दिखला रहे हैं कि होश को सरताल को घेर कर खोज निकुंज की शोभा। पश्चिम तरफ से आई तो कुंज निकुंज से 3 सीढ़ियां चढ़कर पुखराजी रोज पार करी। आगे वन रोज पर चबूतरों की शोभा देखी। आगे ढलकती पाल के 3 हिस्से। पहले हिस्से में पश्चिम तरफ देवरियों की शोभा, दूसरे हिस्से में वृक्षों की 2 हारी होश को सर ताल को घेर कर आई है। 5 फूट छठी चांदनी और आगे संक्रमक सीढ़ियां। इन सीढ़ियों को चढ़कर चौरस पाल पर पहुंचे और झुंड के घाट की इन अलौकिक शोभा को देखा। ठीक मध्य में चौक और दाएं बाएं चबूतरे। इन चबूतरे पर पिया संग आए तो सुंदर विशाल बैठकी प्रकट हो रही है पिया वास्ते। रूह बड़े ही मनोहार से पिया से कहते हैं कि पिया जी विराजिए। आप शिराज जी, श्यामा जी इन चबूतरों पर आई सुंदर बैठकों में विराजती हैं और रूह एक टक पिया जी के अलौकिक स्वरूप श्रृंगार के दर्शन कर रही है। पिया जी के नूरी स्वरूप श्रृंगार के सुंदर नूरी सिंहासन पर आप पिया शिराजी श्यामा जी विराजी हैं। बेहद ही सुंदर अदा से शिराज जी अपना बायां चरण कमल नूर की चौकी पर और दायां चरण कमल बाई जांग की मूल पर रखकर विराजमान है। रूह उनके बाएं चरण कमल में अपने दोनों हाथों से स्पर्श करती है। तो मेरे शिवराज जी अपना दूसरा चरण कमल भी मेरी रूह के हाथों में रख देते हैं। मेरी रूह उनके चरण कमलों की नाजुकी सलूकी को महसूस कर रही है और उनके चरण कमलों में फेर फेर सिजदा कर रही है। पिया जी की चरण कमल अति सुंदर, फूल की पाखड़ी से भी अति कोमल लालिमा लिए हैं। उनके चरण कमलों में झांझरी, घुंघरी, कांबी, कडला आभूषण जगमगा रहे हैं और नखों का तेज तो मानो आसमान छू रहा है। मेरी रूह शिरा जी की इन नूरी चरणों का फिर दीदार कर रही है।
अब रोज शिराजी के मुखार बिंद की ओर देखती है। मेरी पिया का कितना सुंदर सलोना कोमल मुखार बिंद है, और मेरे पिया जी के नयन मानो रूहों पर लाड बरसा रहे हैं। उनकी भौहें बेहद ही सुंदर, नासिका की सुंदर शोभा, और उनमें आई बेसर। चारों तरफ उन बेसर की लालिमा से लालिमा घेराती हुई, और पिया जी के होठ बेहद ही सुंदर पतले पतले गुलाबी गुलाबी आभा लिए, और पिया जी के गाल श्रवण अंगों की सुंदर शोभा, और उनमें आई कुंडल, और माथे पर तिलक की शोभा। शीश कमल पर सिंधिया रंग चढ़ाव की पाक कलंगी टुकटुकी की शोभा। मेरी पिया का बेहद ही सुंदर सलोना मुखार बिंद। अब रू नभ से शिख तक पिया जी की सुंदर शोभा को एक तक निरख रही है। शिराजी ने श्वेत जामा धारण किया है, काड़े अंग तक सुंदर नकाशी इन जामे की, और केसरिया रंग की इजार जामे में से झलकती हुई। कमर में नीलो न पीलो बीज के रंग का पटका, और कंधे पर आसमानी रंग की महीन पिछोड़ी महीन चादर। पिया जी के हीरे अंग पर विराजी सुंदर हार, उन हारों में आई दुगदुगी इन चादर में से झलकती हुई। पिया जी की बाजू में बाजू बंद, उनकी नूरी नूरी हंस कमल नखों का तेज, तली की शोभा, नाजुक सलोकी लिए अंगुलियों में अंगूठियों की शोभा। पहुंची अंग में पहुंची कड़ी की शोभा। मेरी रूह पिया जी की इन अलौकिक छब को फेर फेर निरख रही है। मेरे पिया मेरे शिवराज जी, उनके नूरी स्वरूप श्रृंगार को रूह अपनी दिल में ले रही। अब रूह की नजर जा रही है श्यामा जी की ओर। मेरी श्यामा महारानी, जो अपने दोनों चरण कमल नूर की चौकी पर रखकर विराजमान है।
रूह अपने हाथों को उनके चरण कमलों के तले रखती है। श्यामा जी के चरण कमलों को अपने हाथों में ले तो उन शोभा को, उनकी नाजुकी को, कोमलता को, सलूकी को महसूस कर रही है। उनके चरणों के नख मानो हीरे की तरह चकमगा रहे हैं। पतली पतली नाजुक के लिए अंगूठी, अंगुरियों का तेज, अंगूठों में अनवट, एक अंगूठी में अनवट, दूसरे में सोने की छल्ले की शोभा और अंगुरियों में बिछी की शोभा। सुंदर नाजुक नाजुक कोमल बिछुए, हाथ लगाए तो स्पर्श नहीं होता और सुंदर शोभा दिखाई देती हुई। चरण तली की सुंदर शोभा, लालिमा लिए एड़ी और उनके पोछे अंग में आया। झांझरी, घुंघरी, कांबी, गडला। मेरी श्यामा महारानी जी के नूरी चरण कमल। बेहद ही सुंदर अर्श की लालिमा लिए अब रूह श्री श्यामा जी के मुखार बिंद की ओर नजर करती है। तो सबसे पहले नजर उनकी नजरों में कैसे लाड बरसाती, रूहों पर बेशुमार इश्क बरसाती मेरी श्यामा जी के नयन, रूहों पर सदैव संकोच। उनकी तिरछे तिरछी बड़े बड़े नयन, मान भरे गंभीरता लिए, माथे पर बिंदिया, बेंदे की शोभा, शीश कमल पर राखड़ी और नीलवड़ से ले राखड़ी लाल मांग भरी और मांग के ऊपर पानड़ी की शोभा। उनके श्रवण अंगों में पानड़ी की शोभा, बाला की शोभा, श्यामा जी की नासिका, उनमें आई मुरली की शोभा और उनके अधुर गलस्थल गालों की सुंदर शोभा, अर्श के गोर रंग में लालिमा लिए। उनकी नूरी केश और उनकी चोटी पीली पीठ पर लहराती हुई, उस सिंधिया रंग जड़ाव की साड़ी में से राखड़ी, पीठ पर लहराती चोटी, कानों में आए कुंडल और उनकी श्याम रंग जड़ाव की कंचकी पर विराजे उनके हाथ, इन सब शोभा का दर्शन सिंधिया रंग जड़ाव की साड़ी में से झलकता हुआ नूरी दीदार
पीठ पर लहराती चोटी, कंचों के बंद, हारों के फंदन। उस श्यामा महारानी जी की कोमल गोरी गोरी पीठ के दर्शन इन साड़ी में से होते हुए कंधे में बाजूबंद की सुंदर शोभा, रोज श्यामा महारानी के हस्त कमलों को अपने हाथों में ले रही है। श्यामा महारानी के नूरी नूरी नाजुक सलूकी लिए इन हस्त कमलों की शोभा को रूह महसूस कर रही है। नखों का तेज, अंगुलियों की सलूकी, उनमें आई अंगूठियों की सुंदर शोभा, पोचे अंग में आई पहुंची नव घड़ी, नव चूड़ कंकनी की शोभा। रूह निरख रही है श्यामा जी का सुंदर सलोना मुखार बिंद, सिंधिया रंग चढ़ाव की साड़ी, श्याम रंग चढ़ाव की कंचकी, कमर में कमर बंद की शोभा और उनकी नीली लाई को चरनिया, और उन पर आई सिंधिया रंग चढ़ाव की साड़ी, सुंदर नकाशी लिए चरनिया की अति सुंदर शोभा। मेरी रूह नख से शिख तक श्यामा महारानी जी के इन अलौकिक स्वरूप श्रृंगार को फेर फेर निरख रही है। युगल पिया जी की इन सुंदर नूरी छब को रूह एक पल निरख रही है। रूह खुद को महसूस कर रही है गुम्मत जी में आप पिया के सन्मुख। और रूह खुद को अपने भौतिक स्थान पर देख रही है। आप पिया शिराजी श्यामा जी के नूरी श्रृंगार को रूह अपने दिल में बसा रही है और होश को सरताल की सुंदर अलौकिक शोभा में पिया संग रमन के सुख विहार को रूह फेर फेर अपनी धाम हृदय में अखंड कर रही है। प्रणाम जी। करम कर्या हता कामनी, दाममय दनिया गल आधार, रुदन करे वासन। હવે કાઢો મોહ જલથી બુદતી કર ગ્રહી, કહે મહામતી મારા પર તાર, રુદન કરે વાસન। હરે વાલા રલ જાવ્યો રામ તેરો વરાવ્યો, જુજવે પર્વતો પાડ્યા રે પુકાર, રુદન કરે વાસન। રણવગ્રામ હે રોહી કહે કામની, ધન વિનાધિક ધિક આરે આકાર, રુદન કરે વાસન।
વેદના વિખમ રસ લીધા અમે વિરહતના, હવે દિન થઈ કહું વારંવાર, રુદન કરે વાસન. સુપનમાં દુઃખ સહ્યા ગનારાસમ, જાગત દુઃખ ન સહેવાય લગાર, રુદન કરે વાસન. દંડ તરના લઈ તારું નીતલ ફીયો, તમે બાહો દાહો દીન દાતાર, રુદન કરે વાસન. ખમાય નહીં કઠણ એવી કસની, રાખો ચરણ તલે શરણ સાદાર, રુદન કરે વાસન. હવે હાર્યા હાર્યા હું કहुવાર કેટલી, રાખો રોતીઓ કરો નિર્મલ નાર, રુદન કરે વાસન. કહે મહામતી મહેબૂબ મારા ધની, આરે અજર રખે હંસીમાં ઉતાર, રુદન કરે વાસન. હોરેવાલા બંધ પડ્યા બલહાર્યા તારે ફંદડે, બંધ વિના જાય બધીઓ હાર, રુદન કરે વાસન. હંસીએ રોઈએ પડીએ પછતાઈએ, પણ છૂટે નહીં જે લાગી લરકટાર, રુદન કરે વાસન. ઝેર ચડ્યો હાથ પાઉં જટકતીયો, સર્વ અંગ સાલે કોઈ શકે ના ઉતાર, રુદન કરે વાસન. સમર્થ સુખ થાય સાથને તતખીન, ગુણમત્તા ગારુડી જહેડ તેને તેની વિધે જાર, રુદન કરે વાસન. મોહે દખે દાવાનલ દસો દિશા, હવે વલન વસનાઓથી નિવાર, રુદન કરે વાસન. હુકમ મોહથી નજર કરો નિર્મલ, મૂલ મુખ દાખી વિરહ અંગથી વિસાર, રુદન કરે વાસન. છલ મોટે અમને અતિ છેતર્યા, થયા હૈયા જજરા ન સહેવાય માર, રુદન કરે વાસન. કહે મહામતી મારા ધની દામના, રાખો રોતીઓ સુખ દેયો ને કરાર, રુદન કરે વાસન. કેમ રે જંપાઈએ અંગ એ રે જાલાઓ, વલી વલી વાજો વિખ વિસ્તાર, રુદન કરે વાસન. જીવ શિર જુલમ કીધો ફરી ફરી, હથિયો હરામી અંગ ઇન્દ્રિય વિકાર, રુદન કરે વાસન. જપ ચાલાવો હવે ઉથતિયો અંગથી, સુખ શીતલ અંગ અંગનાને ઠાર, રુદન કરે વાસન. વલ્યા વલી વલીએ મન એક બુદે, કમસિલ કામ કરાવ્ય કરતાર, રુદન કરે વાસન. ગુણ પક્ષ ઇન્દ્રી વસ કરી અબલીસને, અંગના અંગ થાપ્યો દઈ ધિકાર, રુદન કરે વાસન.
अर्थ उपले एम कहेवायो वासना ફરી એને વચને દીધી ફીટકાર રુદન કરે વાસના મોહલે માયાને જો પે જારે જોઈએ ત્યારે દીદી તારુની તન તછકાર રુદન કરે વાસના કલકલી મહામતી કહે હો કંથજી એવા સારે દોષ અંગનાઓના આધાર રુદન કરે વાસના હરે વાલા કરે આપ્યા દુઃખ અમને અનઘટતા વાદળ ગાડી વિધ વિધ ના વિકાર રુદન કરે વાસના વિમુખ કીધા રસ દઈ વિરહ અવલા સાથ સન્મુખ મહે થયા રે દિકાર રુદન કરે વાસના અનેક રામત બીજી હતી અતિ ગની સુપને આગ્રહ ઠેલે સંસાર રુદન કરે વાસના ઉગડી આખ દિન ઉગતે એને છલે જાગતો જન્મ રૂડા ખોયા આવાર રુદન કરે વાસના સન્મુખ તમ સુવિરહ રસ તમ તનો કાન કીધા જાલી બાલી અંગાર રુદન કરે વાસના ત્રાહી ત્રાહી એવા તો થશે ગેડ સાથમાં સૈસુ કેમ ડાગ જે લાગ્યા આકાર રુદન કરે વાસના વિરથી વિછોડી દુઃખ દીધા વિષમ અહનિસ નિસવાસા અંગ ઉઠે કટકાર રુદન કરે વાસના દુઃખ ભંજન સહુ વિધ પીવજી સમરથ કહે મહામથી સુખ દેન સિનગાર રુદન કરે વાસના હરે વાલા અગિન ઉઠે અંગરે રે અમાર દે વિમુખ વિપરીત કમર ખસી હથિયાર રુદન કરે વાસના સ્વાદ ચડ્યા સ્વામ દ્રોહી સંગ્રામે વિકટ બંકા કીધા અમે આસાદાર રુદન કરે વાસના કુકરમ કસબ જૂત કઈ કરાવી પલિત અબલિસ અમ મોહે બેસાર રુદન કરે વાસના જાગતો દિન કઈ દેખતો અમને અત્રી છેતર્યા ખરાને ખરાબ એ ખલખુવાર રુદન કરે વાસના ઓળખી તમને અમે જુદ કીધા તમસુ મંચિત બુદ્ધ મોહે ગ્રહે અહંકાર રુદન કરે વાસના એવી મુખ વાતો મોટે મેલે વંચાશે મળશે જૂથ જહ બારે હજાર રુદન કરે વાસના કહે મહામતી હું ગાઉં મોહરે થઈ પણ વિમુખ વિધવિતી સૌ મોહે નર નાર રુદન કરે વાસના ધામ મોહે ધની અમે ઊંચું કેમ જોઈશું પહોંચે પવાડા પર આત્મ મોજાર રુદન કરે વાસના કહે મહામતી હું ગાઉં મોહરે થઈ
પણ વિમુખ વિધો વીતી સહુ મોહે નર નાર રુદન કરે વાસના ધામ મોહે ધની અમે ઊંચું કેમ જોઈશું પહોંચે પવાડા પર આત્મ મોજાર રુદન કરે વાસના બોલો શ્રી પ્રાણનાથ પ્યારે કી જય સતગુરુ મહારાજ કી જય પન્ના ધામ કી જય સર્વ